अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है सबका? ठीक हो? तो ठीक है। ये जनाब हम सीढ़ियों से नीचे उतर रहे हैं, तो मैंने कहा चलो अपने दोस्तों से मुलाकात कर लूँ। हैं, आज थकावट हो गई थी बहुत ज़्यादा, तो दुकान बंद की हमने काफ़ी लेट। अभी तक नमाज भी नहीं पड़ी है, अब लाइट गई, तभी लाइट आई है। हम आ गए हैं जहाँ घर में, और घर में जब हम आए हैं तो आगे से हो रहा है ज़ैनब कार्टून देख रही है। हैं जी, ज़ैनब कार्टून देख रही है। हम आ गए हैं घर में, और अभी अभी हमने खाया है खाना, तो मैंने कहा चलो भाई लोगों से भी बात कर लेते हैं। भाई आपका क्या हाल है? सब ठीक हैं? आप सब राज़ी हैं, खुशबाश हैं? गर्मी बहुत है भाई, इधर लाहौर में बहुत गर्मी है, और टाइम इस वक्त 11 बज चुके हैं। 11 बज चुके हैं, और थकावट से हाल हमारा बुरा हो चुका है। और जो ना अपना ये जो ज़ैनब है ना, ज़ैनब, ये देखो, ये इसको व्लॉग बनाने का कोई शौक़ नहीं है, लेकिन चैनल शुरू कर लिया इसने। क्यों भाई? किया कि नहीं किया? बताओ, हैं? बताओ, किया कि नहीं किया? नहीं बताना? नहीं हैं? नहीं। तो फिर क्या एंड कर दूँ ब्लॉग को? बंद कर दूँ? हैं? अभी तो लाइक सब्सक्राइब नहीं किया। चलिए, हम अपने जो मेरे दोस्त हैं उनको तो मिले नहीं है जी, हम अपने दोस्तों से मिलते हैं। वो कैसे हैं दोस्त? ये हमारे दोस्त हैं दोस्त। तो वो हमारा दोस्तों, हमारा गुड्डो, हमारा लूडो, तुम क्या हाल है तुम्हारा? ठीक हो? नहीं। हैं? ये देखो, ये हम तुम्हारी वीडियो बना लिए हैं, प्यू प्यू करके, पी प्यू का पी प्यू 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 प्यू। इधर तो आओ यार, क्या बात है? नाराजगी है कोई? हैं? नाराजगी है? खाना तो खाना है ना आपके? खाना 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 मेरा खाना खाना नहीं है भाई, इसलिए परेशान है बेचारे। हैं? अच्छा अच्छा, नहीं है भाई, उसने बता दिया नहीं है खाना यार। ओए इस खाना नहीं है बेचारों का, मुझे भी नहीं पता चला, मैं आज बहुत लेट आया हूँ। समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार। ये डब्बी निकलेगी बाहर तो फिर है ना, ये तो बेजुबान है बेचारे, इनका बड़ी सख्त डब्बी है भाई। डब्बी नहीं निकल रही भाई मेरे, आपका खाना मैं कैसे निकालूं? आपको खाना देना चाहता हूँ, लेकिन कैसे दूँ मुझे ये बताओ पहले। ये देखो, हो। अच्छा, जो खाना सिर्फ फोक है जी, वो खा नहीं सकते फोक। ये निकला, ये देखें जी, ओहो, ये सारा फोक है, फोक नहीं ये खाते हैं। अभी देखना, मैं इसको उनका ओरिजिनल खाना जो डालूँगा, फिर आप देखिएगा कि ये खाना कैसे खाते हैं। खाना इनका हम इसमें से डालेंगे, मुँह गिर ही ना जाए। थोड़ा सा वेट करो मेरे यारो, थोड़ा सा वेट करो। ये कैसे डालूं भाई? ओहो, नीचे गिरना। ओहो, ये देखें, ये मोटे मच्छर हैं, अब खाएंगे। ये देखना, इसमें की स्पीड देखना ज़रा। बस इतना काफ़ी है, बाकी सुबह डालेंगे।
नहीं, ये अब इनकी अब स्पीड देखना, ये देखना ज़रा। ये अब इनको लाइट से डाल रहे हैं। अभी लाइट देखो, खाना आ गया आपका, खाना आ गया, खाना आ गया आपका। डर के खा रहा है। अब ये आवाज़ लगाएगा सबको। ये देखो, ये देखो, हो आप देखो ना, अब इनका डर उतर गया है और वो ऊपर वाले भी डर रहे हैं। सारे भूखे हैं बेचारे, भूख कितनी लगी हुई है इनको। ये देखें, हो। अब इनकी लड़ाई देखें कि क्या, यानी कि इंसान तो लड़ता है, ये भी लड़े हैं खाने के लिए भाई। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। तू भी खा ले, तू क्यों डर रहा है? वो खा रहे हैं तो वो देखो, तीनों खा रहे हैं, तू भी खा ले। ये देखो, वो देखो, वो इनकी लड़ाई देखी आपने? ओए हो। शहजादियों तुसी भी खा लो जनाब, तुसी भी खा लो जाके थले। शरीफ है बेचारा, ओ फिर ऊपर चला गया। नहीं खाना? हाँ, वो देखो, वो सारे खा रहे हैं। हाँ, गुस्सा चढ़ गया, गुस्सा हो गुस्से से पता नहीं क्या इसने कह दिया, उनको सारे देखने लग गए हैं। फुल गुस्से में है, गालियाँ निकाल रहा है मेरा ख्याल से, फुल गुस्से में। वो डर के खा रहे हैं, साथ इसलिए दे रहे हैं कहीं ऊपर छलांग ना लगा दे। ये देखो, ये साथ खा रहा है, साथ डर के खा रहा है। शहजादियों, मैं ਤੁਹਾਡੇ से रोशनी कर रहे हैं, नाल वीडियो बना रहे हैं, नाल ਤੁਹਾਡੇ से रोशनी कर रहे हैं। मेरे शिंदो, आपके लिए खाना देखो ताज़ा लगाया है, आप खाना। अच्छा, बड़े सियाने हैं जी। वो जो बाजरा है ना, बाजरा, उसमें से पता नहीं कैसे वो दाना निकाल लेते हैं और छिलका उधर ही फेंक देते हैं, उसके अंदर ही। ये देखिए इन्होंने अंदर कितना गंद डाला हुआ है। ये ऑस्ट्रेलियन तोते हैं, शहजादे बड़े प्यारे हैं, डरते हैं, बहुत ज़्यादा डरते हैं। ये देखो, ये देखें। खाओ, तुम्हें कुछ नहीं कहता, मैं जा रहा हूँ भाई, मैं जा रहा हूँ। अब वो आया नीचे, वो जो डर रहा था ना, अब नीचे आ गया, वो देखो। चलो जी, आप भी खा लो। खा लो, आपको कुछ नहीं कहता मैं भाई, खाओ। नन्हे मुन्ने से बच्चे हैं, डर बहुत ज़्यादा है जी, ये बहुत ज़्यादा डरते हैं। चलो जी, हम इनको खाने देते हैं, डिस्टर्ब नहीं करते अब। ठीक है जी, अब हम आ गए हैं वापस और दोस्तों को हमने खाना दिखला दिया है। अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, नमाज़ पढ़ेंगे, फिर आराम करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा फ्रेश हो जाएं, खाना खा लिया है, अब नमाज़ पढ़ेंगे, फिर इंशाअल्लाह ताला दोबारा नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया, आपका प्यारा भाई असगर अली जट, बहुत शुक्रिया। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक